निकालने के लिए। चलो। अरे क्या कर रहा है इमरान भाई? देखो तो सही, आदमी को मच्छी बाहर नहीं निकली उससे पहले चम्मच लेके आई बोले चम्मच सही यार। तेरी भाई की छूट, तेरी भोसड़ी वाले। हटो। कौन बोल बोल कौन। अरे हटो 1 मिनट। अरे इसके मुंह में जावा है।